एक दिन किसान अपने खेत में टाइम मशीन वाले ट्रैक्टर को ठीक कर रहा था। तभी उसका तोता उड़ता हुआ आया और बटन दबा दिया। दोनों पहुंच गए भविष्य के खेत में, जहां आम उड़ रहे थे और रोबोट मधुमक्खियां हंस रही थीं। तभी एक रोबोट बैल खेत जोतता दिखा। किसान ने उसे उकसाया और एक विशाल लस्सी का गिलास गिर गया। खेत में आई लस्सी सुनामी। किसान फिसला, तोता तैरा। फिर दोनों ने खेत में नाच गाना किया और अंत में सबने मिलकर मनाया फसल का त्योहार। ऐसी मस्त कहानियों के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।